हेलो फ्रेंड्स, आई एम रितु एंड वेलकम टू ताज़ा रेसिपीज। आज हम बनाएंगे एक ट्रेडिशनल पंजाबी हॉट ड्रिंक, बेसन का सुटका। बेसन का सुटका या बेसन का दूध टेस्टी और हेल्दी होने के साथ साथ एक बेजोड़ नुस्खा है सर्दी, जुकाम और खांसी के लिए। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बस आपको सही मात्रा में इंग्रेडिएंट्स डालने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई में 2 बड़े चम्मच घी गरम कर लीजिए। घी गरम होने पर इसमें 2 चम्मच बेसन डाल के धीमी आंच पे भून लें। घी डालने में कोई कंजूसी नहीं करनी है, क्योंकि ये बेसन का दूध तभी फायदा करेगा जब ये एकदम बैलेंस्ड बना होगा। बेसन और घी को मिला के इस मिक्स को ऐसा सेमी लिक्विड होना चाहिए। बेसन को थोड़ा चलाते रहिए जब तक कि ये हल्का ब्राउन ना हो जाए। बेसन पकने पर इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। बेसन भून जाने पर इसमें डालेंगे 8 से 10 टुकड़े बादाम के किसे हुए। फिर इसमें डालेंगे 1 चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही इसमें डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर। ये सब चीजें सर्दी और जुकाम में बहुत ही फायदेमंद है और इसी वजह से बेसन का ये दूध पीने से सर्दी और खांसी में बहुत राहत मिलती है। सब इंग्रेडिएंट्स मिक्स होने पर इसमें दूध डाल दें। मैंने 1 कप पानी और 1 कप दूध मिक्स करके डाला है। आप चाहें तो पूरे 2 कप दूध में भी ये बना सकते हैं। मैं आधा पोर्शन पानी मिलाती हूँ ताकि ये बहुत हेवी ना हो। अगर आप किसी कारण दूध नहीं यूज करना चाहते तो ये डिश आप 2 कप पानी में भी बना सकते हैं। पानी में भी ये बहुत ही टेस्टी बनेगी और इक्वली गुणकारी भी है। इस दूध को 4 से 5 मिनट तक मीडियम आंच पर उबलने दें। उबाला आने पर हम डालेंगे 2 चम्मच शक्कर। आप अपने टेस्ट के अनुसार शक्कर ज्यादा या कम भी डाल सकते हैं। जब ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा और इसकी कंसिस्टेंसी चाय से थोड़ी थिक होगी, तब समझिए कि ये सुटका बिल्कुल रेडी है। गैस बंद करके इसे आप कप्स में डाल लें। यकीन मानिए, ये दिखने में जितना अच्छा है उतना ही टेस्टी भी है और साथ ही साथ फायदेमंद भी। इसे गरम गरम ही पीना है। सर्दियों के मौसम में इसे 3 दिन रोजाना पीने से सर्दी खांसी ठीक होती है। अगर आपको सर्दी खांसी नहीं है तो भी ये बेसन का सुटका बहुत हेल्दी है। बच्चे बूढ़े सबके लिए अच्छा है। आप भी बनाकर पीजिए और हेल्दी रहिए। टिल देन, हैप्पी कुकिंग।